हाँ जी, क्या नाम है आपका? नाम छंगा जी मेरा। कहाँ से आए? लान सिलवट से आया। क्या दिक्कत थी आपको? मेरे दाढ़ी साइड में दर्द था, अच्छा, पैर में कुल्ले में। नसों का दर्द। जी। जो डॉक्टर के पास गए हुए क्या बताया करे थे? बस कोई कुछ बताओ तो कोई कुछ बताओ तो नहीं ठीक हुआ। अच्छा, सुई भी लगवाए, दवाई भी खाई, चिमटी से भी लगवाई, अगर बस आराम ही मिला। वैसे थोड़ा बहुत का नहीं हुआ। अच्छा, जब आप हमारे पास पहली बार आए तो आपको ऐसे इलाज का पता था कि ऐसे भी इलाज ना है? जी। इस इलाज का पता नहीं था? जैसे आपने कसरत करी, मतलब ये तोड़ फोड़ की, वैसे तोड़ फोड़ की कसरत? खींचने खोचने की, वैसे हाँ, मतलब हड्डियाँ मटकी हड्डियाँ मटकी। जहाँ भी थे। एक्सरसाइज क्या बोल रहे हैं सब मेरे भाई, मेरे तो फिजियोथेरेपी। फिजियोथेरेपी भी। हाँ, हाँ तो भाई ये इससे मुझे बहुत सुकून हुआ। इतना सुकून हुआ कि मैं सीधा को चल रहा। अच्छा हकीकत होगा बात सर। है। अभी तो दूसरी बार आए शायद आप, हैं? ये अच्छा अच्छा, चलो। मुझे आराम इतना मिला कि इतना दवाई खाने से, चिमटी लगाने से कुछ नहीं हुआ जितना मुझे वैसे आराम मिला। जी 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 जी। अब मैं बड़े सुकून के साथ में हूँ। खुश हो? अजय खुश हो तो मुझे ऊपर लेवल को पता कितना खुश हो, और मैं खुद ही खुश। और जब खुशी थी तो मैं दोबारा आया। मेरा आज होता तो एक ही बार आके सीख लिया था। चलो चलो, ठीक। अच्छी बात है। और भाई एक बात को देखा जा तो इस बात को देखा, हकीकत बात है, दिली बात है मेरी, कोई इसमें ये नहीं कि अगर जितना आराम मुझे मिला तो पैसा कुछ नहीं है। सही बात है। बस एक फ्री सेवा ही समझ कर चलो, फ्री सेवा हो रही। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है संजय भाई, अगर आपके जैसा